तो गाइस यहाँ पर देख सकते हो जो हमारा एसूस का जो लैपटॉप है वो बाहर आ चुका है। तो इसको सब यहाँ पे काटना है इस सील को, ठीक है। ये जो सील है इसको आपको ध्यान से देखना है, पहले से अगर कटा होगा तो वो मतलब कि कुछ चोरी कुछ मतलब स्टील वगैरह काम होगा, ठीक है। तो इसको आप अच्छे से देख लेना। तो इसको भी मैं काट के बाहर निकल के दिखा देता हूँ, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो फर्स्ट जो है लैपटॉप, ठीक है। ये है एसूस लैपटॉप, उसको मैं बाद में दिखा देता हूँ। इसके अंदर इससे पहले बॉक्स में क्या क्या है उसको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो एक चार्जर है, यहाँ पर आप देख सकते हो मतलब बहुत ही फास्ट है। इसका 2.37 आउटपुट है, ठीक है। बहुत ही अच्छे है, 19 वोल्ट का है चार्जर। उसके बाद यहाँ पे आपको एक हार्ड ड्राइव लगाने की ऑप्शन मिलता है। आपको पता ही होगा इस लैपटॉप में 256 GB का SSD मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो, तो ये सब छोड़ो, यहाँ पर आप देख सकते हो एक जो है ये इन सर्च ऑफ इनक्रेडिबल कुछ मतलब गाइड बुक मिल जाता है। इसको गाइड करके आप जो है मतलब लैपटॉप को कैसे चलाना है वो सीख सकते हो, ठीक है। गाइस ये सब मैं मतलब ये रख देता हूँ, उसके बाद लैपटॉप के बारे में कुछ बताता हूँ, ठीक है। तो ये सब साइड में रख देता हूँ मैं। तो गाइस ये आप देख सकते हो लैपटॉप को बाहर लगा रहता हूँ, ठीक है। तो एक जो है क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो लुक बहुत अच्छा है लैपटॉप का। तो सबसे पहले इसका मैं क्या क्या जो है पोर्ट है वो मैं दिखा देता हूँ, ठीक है। तो आपको इस साइड आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। ये जो फैन हवा निकलता है, ठीक है। और एक यहाँ पे आपको 3.0 मिल जाता है, ठीक है, एंड यहाँ पे आपको चार्जर केबल मिल जाता है, ठीक है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो स्पीकर है दोनों साइड में, पीछे के साइड में इधर और इधर स्पीकर, 2 स्पीकर है। एंड यहाँ पे आपको कुछ मिल जाएगा, देख सकते हो आप मॉडल नंबर, ठीक है। एंड आपको इस साइड आपको मिल जाएगा, ठीक है, 2.0 वाला 2 USB, ठीक है। और यहाँ पे आपको एक हेडफोन जैक मिल जाता है 3.5 mm वाला। और यहाँ पे आपको इस कार्डियल लगाने के लिए मतलब कि चिप लगाने के लिए यहाँ पे आपको मिल जाता है एक, ठीक है। एंड यहाँ पे आपको 2 LED लाइट मिल जाता है, एक चार्जिंग का और एक जब आपका लैपटॉप ऑन होगा तब इस एक लाइट, ठीक है। तो इसको मैं ऑन करके दिखा देता हूँ। तो इसको मैं सबसे पहले पावर ऑन करता हूँ, ठीक है। ये देख सकते हो ऑन हो चुका है। और आपको जो है इसका की यहाँ पे आपको देख सकते फिंगरप्रिंट ट्राई मतलब मिल जाता है, फिंगरप्रिंट स्कैनर। एंड यहाँ पे आपको राइजन 5 का मिल जाता है प्रोसेसर और वेगा 8, ठीक है। 2 GB का ग्राफिक्स कार्ड भी मिल जाता है। एंड यहाँ पे आपको चिकलेट वाला कीबोर्ड मिल जाता है, ठीक है। एंड आपको मतलब कि लैपटॉप ओपन होने के बाद आपको जो है सारे कुछ जो साइन अप वगैरह कर लेना, ठीक है। तो इसको मैं साइन अप कर लेता हूँ, उसके बाद दिखाता हूँ। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो साइन अप कर लिया है मैंने, ठीक है। और इसका जो है कैसा स्क्रीन क्वालिटी है वो भी मैं दिखाऊंगा, मतलब कि व्यू इन एंगल, ठीक है। तो यहाँ पे आपको देख कीबोर्ड जो है बहुत ही अच्छा मिल जाता है और टच पैड भी बहुत ही अच्छा है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो ओपन हो चुका है लैपटॉप। एंड यहाँ पे आपको देख सकते हो जो है बहुत ही मतलब कि अच्छा है टच पैड और साथ में फिंगरप्रिंट स्कैनर। तो इसके बाद आपको मैं एक वीडियो प्ले करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैं साउंड को जो है ऑफ कर दिया, नहीं तो कॉपीराइट वगैरह आ सकता है। तो इसको ब्राइटनेस को फुल कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो तो हम यहाँ पे जो है फुल स्क्रीन कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो एंड व्यूइंग एंगल आपको देख सकते हो थोड़ा नेगेटिव आपको मिल जाता है, मतलब कि थोड़ा नहीं है, यहाँ पे मिल जाता है। उसके बाद आपको एक टाइप सी का बहुत ही मिल जाता है, लेकिन फिर भी सही है क्योंकि आपको 30,000 के अंदर मिल रहा है लैपटॉप। यहाँ पर देख सकते हो बहुत ही मतलब कि अच्छा ही है।
इधर राइट साइड से, लेकिन लेफ़्ट साइड से आप अगर देखोगे तो जो है व्यू एंगल ख़राब है। एंड ऊपर से देख सकते हो आप और नीचे से भी देख सकते हो, ठीक है। देख सकते हो आपको बहुत ही मतलब कि नेगेटिव मिलता है नीचे से। तो गाइस उसके बाद आपको मैं तो यहाँ पे मैं एक म्यूजिक प्ले करके दिखा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। मतलब कि ख़राब नहीं है लेकिन सही भी नहीं है, ठीक है। बहुत ही अच्छा है। ये तो हो गया लैपटॉप की बात। उसके बाद आपको कैसे जो है 30,000 के अंदर मिल जाएगा वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। एंड इस लैपटॉप की अगर आप मतलब जो है पबजी रिव्यू देखना चाहते हो तो आपको क्या करना होगा, कमेंट करना है, ठीक है। बहुत सारे मतलब पबजी रिव्यू अगर कुछ भी आपको डिटेल्स चाहिए इस लैपटॉप के बारे में, ठीक है। तो इसका मॉडल नंबर सब कुछ जो है, रैम 8 GB का रैम है इसमें, ठीक है। बहुत सब कुछ लिख दूंगा मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, चेक कर लेना। एंड इसका लिंक भी दे दूंगा ख़रीदने के लिए, मतलब डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर लेना। अगर आउट ऑफ स्टॉक है फ़िलहाल, लेकिन जब स्टॉक में आएगा तब मैं इस लिंक को अपडेट कर दूंगा, ठीक है, मेरा टेलीग्राम चैनल पे। तो आप टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लीजिएगा और वीडियो को जो है ज़रूर एक लाइक कर देना, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और आपको अमेज़ॉन का लिंक मिल जाएगा, ठीक है। तो आज का वीडियो बस इतना ही। अगर आपको और भी डिटेल्स चाहिए इस लैपटॉप के बारे में तो कमेंट कीजिए नीचे, ठीक है। टाटा बाय बाय।